ओह नो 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 नो, ये क्या? ओ ये डमरू वाला कौन है उल्टा पुल्टा? इसको तो जमीन के नीचे गाड़ दिया किसी ने। ये देखो, ये तो डमरू वाला है। बताओ बच्चों बताओ, ये है क्या? ओ नो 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 नो, तुमको यहाँ जमीन के नीचे किसने गाड़ दिया है? नो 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 नो, अब क्या करें? चलो किसी की हेल्प लेते हैं। ओ वाओ, यहाँ क्या? ओ स्पाइडरमैन, वाओ, ये है स्पाइडरमैन। ये इसका टैंक है। वाओ, ये स्पाइडरमैन। ओ इसने निशाना कहाँ लगाया? नो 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 नो, तुम इसको मत मारो। नहीं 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 नहीं, इसको मत मारो तुम। इसको तो जमीन के नीचे गाड़ा है। नो नो नो, इसकी हेल्प करनी पड़ेगी। वाओ, यहाँ देखो। ओ यहाँ तो जेसीबी में कोई बैठा है, देखते हैं कौन है। वाओ, ये तो जेसीबी है। ओ ये हल्क दादा है। ओ नो नो नो, ये तो हल्क दादा है। वाओ, चलो चलो चलो, हल्क दादा तो हमारी हेल्प। ये देखो बच्चों, ये तो जेसीबी के ऊपर बैठा है। और ये रहा ये डमरू वाला। नो नो नो, देखेंगे ये है कौन। ओ सबसे पहले हमने इसके लिए हेल्प करनी पड़ेगी। जब तक हम करते इस डमरू वाले की हेल्प, तब तक कर दो वीडियो को लाइक और चैनल कर दो जल्दी जल्दी सब्सक्राइब बच्चों। वाओ, हमारे हल्क दादा ने तो जेसीबी को घुमा लिया है। वाओ, वेरी नाइस। चलो चलो चलो, इससे बैग के बकेट से इसको खो देंगे। चलो यहाँ हम करते हैं यहाँ पे खुदाई को स्टार्ट, और इसको हम निकालते हैं बाहर। वाओ, चलो चलो, यहाँ हमारी खुदाई हुई स्टार्ट। वाओ, वेरी नाइस। इसको आराम से निकालो और आराम से इसकी खुदाई करो। उन्होंने, ये तो डमरू बजा रहा है। नो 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 नो, ये है क्या? जल्दी जल्दी बताओ बच्चों, ये है क्या? ओ नो नो, ये तो डोरेमोन है। ओ ये तो डमरू पीट रहा है। नो नो नो, ये ढोलक पीट रहा है बच्चों। वाह, देखो देखो देखो, ये डोरेमोन तो ढोलक पीट रहा है। ओ थैंक यू हल्का दादा। नो नो नो, इसको तुमने गिरा दिया है। चलो चलो, इसको सीधा कर लेते हैं। ये तो हमारा डोरेमोन निकला है। ओहो, चलो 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 डोरेमोन, तुम ढोलक पीटो। वाह, ये है हल्का दादा, तुमने इसकी हेल्प की है। वाह, वेरी नाइस हल्का दादा, वेरी नाइस। तुमने तो बहुत अच्छा काम किया है। चलो डोरेमोन चलो, अब ये ढोलक पीटना करो बंद। बहुत हुआ तुम्हारा खेल। वाह, यहाँ देखो। ओ ये तो कार है। नो नो नो, ये तो नीचे गिरी है। ओहो हो, चलो चलो, इसकी भी हेल्प करनी पड़ेगी। हल्का दादा चलो, इसको भी निकालते हैं, इस कार को सीधा कर लेते हैं। वाह, वेरी नाइस। चलो चलो चलो, इसको सीधा करो। वाह बच्चों, जब तक ये कार सीधी होती है तब तक कर दो वीडियो को लाइक, चैनल कर दो सब्सक्राइब सब्सक्राइब। वाह, वेरी नाइस। ये देखो हमारी कार हो गई सीधी। वाह, ये तो ग्रीन कलर की आर्मी की कार है। वाह, क्या बात है हल्का दादा। चलो चलो, ढोलक मत पीटो और इस कार के ऊपर तुम आ जाओ। यहाँ पे इसको लोड कर देते हैं डोरेमोन को। नो नो नो, ये तो नीचे गिर जा रहा है। चलो चलो चलो, अच्छे से यहाँ पे लोड हो जाओ और बैठ जाओ कार में। ये देखो कार में ये बैठ गया है। ये है हल्का दादा की जेसीबी। उन्होंने, यहाँ तो बहुत सारी कार है। 1 2 3 4। वाओ, और इसको मिला के 5। वेरी नाइस। ओहो, यहाँ पे क्या है? ओ नो नो नो, ये क्या? ये तो चूहा है। नो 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 नो, इसने तो हमारी गाड़ी को रोक रखा है। ओ नो, ये तो हमारी गाड़ी के ऊपर चढ़ा है। नो नो नो, ओ वाओ, यह स्पाइडरमैन है। वाओ, स्पाइडरमैन ने तो इस चूहे के ऊपर बंदूक तान दी है। वाओ, वेरी नाइस। ओहो, लगता है इसको मारने वाला है। चलो चलो, जब तक ये मारता है इसको बच्चों, फटाफट जाके वीडियो को लाइक कर दो, चैनल कर दो सब्सक्राइब। जाओ जाओ जाओ, इसको मारो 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 स्पाइडरमैन, इसको मारो मारो और मार भगाओ। वाह, देखो देखो, इसको मार दो, एक ही गोली में इसको भून डालो। वाह, वेरी नाइस। देखो, इसने तो इसको भून दिया है। वाह, इसने इस चूहे को मार दिया है। इसने हमारी गाड़ी पे कब्जा किया था। चलो स्पाइडरमैन, तुम आ जाओ अपने टैंक में। वाह, इस चूहे को हम बताते हैं, इसने इसको मार दिया है। टैंक ने भी इसकी हेल्प की है। वाह, वेरी नाइस। चलो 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 चलो, ये है चूहा, तुम मर चुके हो और तुमको अब हम करेंगे गाड़ी में लोड। चलो चलो, इसको लोड कर लेते हैं इसी गाड़ी में। वाह, अब हमारा ट्रक भर चुका है, इसको हम लेके जाएंगे। हल्का दादा को साइड कर लेते हैं पहले और इस ट्रक को यहाँ से धीरे धीरे से निकाल लेते हैं। वाह, देखो ये ट्रक तो जाता हुआ अपने डेस्टिनेशन पर बच्चों। वाह, इस चूहे को लेके जाएगा जंगल में। वाह, ये ट्रक है। चलो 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 चलो, इस चूहे को लेके जाओ इस रोड से। वाह, वेरी नाइस। देखो ये कितनी प्यारी रोड है। वाह, चलो इस हाईवे से इसको लेके जाते हैं इस चूहे को और डाल देंगे इसको गड्ढे में। वाह, वेरी नाइस। जाओ तुम जाओ, इस कार वाली गाड़ी में इस चूहे को लेके चले जाओ। वाह, इसमें तो उल्टी पुल्टी कार भी है। वाह, वेरी नाइस। ये तो चले गया अपनी जगह में। वाह,
ये डोरेमोन भी यहाँ पे गाड़ी में लोड हो चुका है। चलो इसको निकाल लेंगे धीरे धीरे यहाँ से आगे को। और तुम गिरना मत ऊपर से। चलो चलो, ये तो ढोलक पीट रहा है। नो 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 नो, ये गिरने वाला है। ओहो, चलो यहाँ पे तुम सीधे बैठ जाओ। वाह, वेरी नाइस। ओह चलो चलो, इसको हमने तिरछा बैठा दिया है। चलो वाह, ये देखो, ये रोड से ये गाड़ी भी जाएगी बच्चों। वाह, वेरी नाइस। ये देखो, ये गाड़ी तो रोड क्रॉस करती हुई धीरे धीरे इसको ले जाती हुई आगे को। वाह, ओहो, ये कार ने तो इसको पार कर दिया इस रोड को। वाह, वेरी नाइस कार। वाह, क्या बात है। अब यहाँ पे हल्क दादा बच गए और यहाँ पे स्पाइडरमैन भी है। ये तो कहाँ को निशाना लगाया हुआ है। वाह, चलो बाय बाय स्पाइडरमैन, हम चलते हैं यहाँ से। ओ यहाँ पे हल्क दादा भी इनको बाय बाय कर देते हैं। वाह, वेरी नाइस।